पास टेक्नो पॉप 9 है या कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप अलार्म की सेटिंग कैसे कर सकते हैं अपने फ़ोन में। अलार्म आपको सेटअप करना है तो इसके लिए आप जब स्क्रॉल करेंगे तो क्लॉक का ऑप्शन मिल जाता है, क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे वर्ल्ड क्लॉक पे ये खुलता है, आपको अलार्म पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप 6 AM का अलार्म सेटअप कर सकते हैं मंडे टू फ्राइडे, 7 AM का अलार्म सेटअप कर सकते हैं सैटरडे संडे। ये आपको सिस्टम की तरफ से दिया जाता है। तो अगर आपको डेली उठना है 6 बजे तो आप इसको बंद करके इसे ऑन कर लेंगे, तो मंडे टू फ्राइडे आपका अलार्म बजेगा सुबह के टाइम पे। अगर आपको इनमें से नहीं चाहिए मान लो, तो मैं इसको पहले डिलीट कर देती हूँ। आपको ये प्लेन एरिया मिलेगा तो प्लस पे आपको क्लिक करना है। आप यहाँ पे टाइम डिसाइड कर लेंगे कि कितने बजे का आपको अलार्म चाहिए। मान लो कि यहाँ पे 7 बजे का चाहिए। 7 बजे का तो पहले भी था, यहाँ पे मैं इसको 8-9 बजे का कर लेती हूँ। 9 बजे का कर दिया मैंने, AM कर लिया। और यहाँ पे रिपीट पे क्लिक कर लेंगे, तो जब जब आपको अलार्म चाहिए तब तब यहाँ पे TTS भी कर सकते हैं आप, MWF भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि क्लासेस होती है ना गैप करके, उसके लिए भी आप अलार्म सेट कर सकते हैं। जिसको डेली चाहिए वो चेक मार्क कर लेंगे सभी ऑप्शन को, संडे को छोड़ के। अगर संडे को चाहिए तो ऑन कर लेंगे, डन पे क्लिक कर लेंगे। अगर आप स्किप हॉलीडे ऑन कर देते हैं तो आपके कैलेंडर में अगर हॉलीडे होगा इस डेट को तो उस दिन अलार्म नहीं बजेगा, ठीक है। तो मैं इस चीज़ को बंद कर लेती हूँ, क्योंकि यहाँ पे अगर कोई उठता है तो हो सकता है उस दिन कोई और काम हो तो अलार्म नहीं बजेगा ना आपका। तो इस वजह से मैं इसको रेकमेंड नहीं करती। अलार्म साउंड यहाँ पे आप चेंज कर लेंगे। ऐड न्यू का एक ऑप्शन है, अगर आपने कुछ डाउनलोड कर रखा है तो यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करके सेलेक्ट कर लेंगे, तो वो गाना यहाँ पे ऐड हो जाएगा। बैक कर लेंगे, लेकिन मैं अलार्म के लिए ये सजेस्ट नहीं करती, ये वाला सेलेक्ट कर लेंगे। अगर वैसा कुछ अच्छा सा सॉन्ग आपने ऐड कर रखा है तो वो आप लगा सकते हैं। बस सेलेक्ट करना है और बैक करना है। लेवल की बारी आ जाती है, तो लेवल एक तरह का रिमाइंडर है जो कि स्क्रीन पे लिखा हुआ आता है कि इस टाइम पे आपको करना क्या है। मान लो यहाँ पे 9 बजे मेरे को जाना है ऑफिस, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया ऑफिस। मेरे को और भी कोई अदर काम है तो मैं वो लिख दूंगी, जिम विम जो भी है। टर्न पे क्लिक कर लेंगे। स्नूज बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्नूज यहाँ पे 10 मिनट का कर लेंगे, तो हर 10 मिनट में ये आपको एक बार और अलार्म बजेगा। अगर एक बार में नहीं उठे तो दूसरी बार में हो सकता है आप उठ जाएं। ऑन कर लेंगे, वाइब्रेशन को ऑन करके रखेंगे, रिंगटोन के साथ वाइब्रेशन होगा। चेक पे क्लिक कर लेंगे। आपका अलार्म सेटअप हो चुका है, कंप्लीट हो गया है। बाकी यहाँ पे 3 डॉट पे जाके सेटिंग पे क्लिक करके कुछ एडिशनल सेटिंग देख लेते हैं। तो एडिशनल सेटिंग में सिर्फ यही दिया गया है, वही पब्लिक हॉलीडे। और पब्लिक हॉलीडे में भी आप जहाँ पे रहते हैं, जैसे मैं इंडिया से हूँ तो इंडिया के कैलेंडर वाइज ये हॉलीडे आपका स्टार्ट होगा। बाकी आप ईरान, इराक, आयरलैंड कहीं से भी हैं तो वो ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे, बैक कर लेंगे। इसमें बाकी अदर सेटिंग्स हैं, जैसे कि टाइमर का, स्टॉप वॉच का, डुअल क्लॉक का, तो इससे हमें मतलब नहीं है। तो बस इतनी सेटिंग आप कर लेंगे। अच्छा, बंद करना है तो बंद कर लेंगे, ऑन करना है तो ऑन कर लेंगे। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।